अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की क्लास में ना मैंने ये बैकग्राउंड सेट कर लिया। हम थोड़ा वॉइस इफेक्ट के बारे में मज़ीद सीखेंगे। यहाँ से मैंने ये साइज़ सेट कर लिया, इसको थोड़ा बड़ा करके यहाँ फिट कर लेता हूँ। और थोड़ा सा मैं आप लोगों को टेक्स्ट यहाँ पे पहले लिख के दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं हैंड प्रिंट टाइपिंग लिखता हूँ। एक लफ्ज़ है टाइपिंग, और इसका जो है लेबल वो हटा देता हूँ। आप लोगों को पता ही है, इस बटन से हटाते हैं। और इसका जो कलर है थोड़ा सा ऐसा लेता हूँ जो नज़र भी आए, ठीक है। ये लेबल वापस आ गया है गलती से। टेक्स्ट का कलर येलो या ऐसा कलर रखता हूँ जो नज़र भी आए, ठीक है, ऐसे। और इसके ऊपर कोई एनिमेशन लगाता हूँ, ये वाली, ठीक है। ये एनिमेशन मैं क्यों लगा रहा हूँ, क्योंकि जो मैंने यहाँ से म्यूज़िक लगाना है वो टाइपिंग वाला लगाना है, टाइपिंग साउंड इफ़ेक्ट, टाइपिंग। ये आप लोग मैंने गूगल से ही यूट्यूब से डाउनलोड किया, ठीक है। इसको यहाँ पे मैं काट देता हूँ, थोड़ा सा रखता हूँ शुरू में, बाकी स्प्लिट करके डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। तो इस तरह ये इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा क्या कर सकते हैं, एक तस्वीर आप लोग ने PIP वाले बटन से, यही तस्वीर मैं ले लेता हूँ। इसको लेके थोड़ा सा ऐसे मोड़ देता हूँ और एनिमेशन में यहाँ पे लगा देता हूँ, ये वाली एनिमेशन, ठीक है। और जो टेक्स्ट है, टेक्स्ट को मैं यहाँ से हटा देता हूँ। और अब एनिमेशन जैसे ये ऐसे आएगी तो यहाँ पे जहाँ पे ये लाइन है, यहाँ पे मेरे पास वो जो फ़ोटो वाला क्लिक है, फ़ोटो क्लिक, ये वाला लगा देते हैं, ठीक है। इसके आप लोगों ने जहाँ पे वॉइस होनी है वहाँ पे सेट कर लें, बाकी इसको काट दें, ठीक है। स्प्लिट करके इसको काट लें। इसको पकड़ के जहाँ पे वो बड़ा हो रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे अब ये देखें, ऐसे इसको बड़ा तस्वीर को करना चाहें आप लोगों की मर्ज़ी, सेट कर लें, बड़ा कर लें। और अगर आप इसके बॉर्डर लगाना चाहते हैं तो तस्वीर के बॉर्डर पिक्सल लैब में लगा के भी यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। ऐसे खुद सोचे कि कितना ज़बरदस्त इफ़ेक्ट बन गया। इसी तरह एक और होता है, इसी को मैं अब एक वॉश वाला जो मशहूर इफ़ेक्ट है वो लगा के दिखा देता हूँ, वॉश वाला, ठीक है। वो आप लोगों को अभी पता जाएगा कौन सा होता है, सवॉश या करेक्ट आंसर वाला, ये वाला या ये वाला, ठीक है। मैं इसको पकड़ के वॉइस को यहाँ पे लगाता हूँ और आप देखें, ठीक है। ये जो फ़ोटो वाला वो डिलीट कर देता हूँ। ये देखिए जो आवाज़ आ रही है इसको सवॉश कहते हैं, ठीक है, ठीक है। आप अगर लोग चाहें तो जो है PIP वाली की एनिमेशन जो है ऊपर से नीचे कर दें तो वो ज़्यादा भी अच्छी लगेगी, ये वाली। अब देखें, ठीक है। तो इस तरह आराम से ये मुख्तलिफ आप वॉइस इफेक्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।